अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू बैक न्यू व्लॉग। तो गाइस आज आए हूँ मैं पापा के साथ तो ऊपर जामुन तोड़ने के लिए। इधर बहुत अच्छा व्यू आ रहा है, आप देख रहे होंगे। तो शीजा भी मेरे साथ आई है, तो आपको दिखाऊँ जामुन इतने ज़्यादा लगे हुए हैं। तो आपको भी अगर जिस चीज़ को चाहिए तो मुझे बताएं। फुल भरा हुआ, ये देख नीचे भी गिरे हुए हैं। तो गर्मी बहुत ज़्यादा है, तो अभी मैंने थोड़े से जामुन तोड़े थे, तो मैंने कहा चलो थोड़ा सा व्लॉग बना लूँ, तो गाइस को भी पता लगे। मैं गया हुआ था पापा के साथ, तो आपको पूरी कोठी दिखाता हूँ। ये देखें नीचे भी कितना अच्छा व्यू है। तो शीदा भी आ गया हमारे पास। शीदा जामुन लेने, ये देखो गाइस। तो गाइस आप देख रहे होंगे मेरे मुंह पर कितना पसीना। अभी थोड़ी सी हल्की हल्की सी हवा चलना शुरू हुई है। ये देखें पत्ते भी हिल रहे हैं। और अभी हम जामुन तोड़ के फिर मिलते हैं। गाइस बड़े मीठे हैं। मीठे हैं ना? सीधा आप तोड़ नहीं रही, खाई जा रही है, खाई जा रही है, खाई जा रही है। तो ये देखें, आपको एक तोड़ के चेक बहुत बड़े हैं, मोटे मोटे लगे हैं। सीधा आपको अब जामुन तोड़ कर फिर मिलते हैं। आपको एक और चीज़ दिखाते हैं। ये चेक करें गाइस, व्यू चेक करें इस इधर का, कितना आला का व्यू, आला। तो भाई ये देखें सीधा जामुन तोड़े हैं। सीधा अभी इतने से ही तोड़े हैं, देखा हो। मीठे हैं। सीधा खाई भी जा रही है साथ। तो आज का व्लॉग मैं थोड़ा छोटा सा ही बनाऊंगा, क्योंकि तबीयत ख़राब है। आम भी लगे हुए हैं, आपको आम भी दिखाता हूँ। शुक्र, आम भी दिखाता हूँ आपको। वो देखें आम मैंगो लगे हुए, देख रहे हो, फुल भरा हुआ। ये नीचे सारा ग्राउंड है। और शीदा भी इधर जामुन खाई जा रही है, खाई जा रही है, तोड़ नहीं रही। मैंने इसको कहा तोड़ो, ये तोड़ नहीं रही। तो गाइस मैं उधर से जामुन वगैरह तोड़ के आ गया था, तो मैं बहुत ज़्यादा थक गया था। और ये सीधा भी बैठी हुई है। सीधा तो उधर से आया था, मैं सो गया था, तो नहा के सो गया था। ये उमर भाई देख लो तड़पी जा रहा है। वो देख लो गाइस, वो देखो बैठा हुआ है। अच्छा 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 अच्छा। उम्मीद करता हूँ आज का व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। तो अभी मैंने शर्ट वगैरह नहीं पहनी, तो आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का टाइम दबाएं। ओके, अल्लाह।